क्या आप स्वस्थ मिट्टी के कार्यों को समझते हैं? 3 कार्य जो किसान वास्तव में चाहते हैं। यहाँ 3 महत्वपूर्ण कार्य हैं जो आपकी मिट्टी पौधों को जगह देने के अलावा करती है। मैं इसे स्पष्ट करता हूँ, आपकी मिट्टी सिर्फ मिट्टी नहीं है, यह जीवित है और पर्दे के पीछे कड़ी मेहनत कर रही है। पहले, मिट्टी आपके फसलों का समर्थन करती है, सचमुच जड़ें गहराई से जड़ें जमा कर पौध। दूसरा, यह आपका प्राकृतिक जल बैंक है। स्वस्थ मिट्टी नमी रखती है और सिंचाई पर आपका पैसा बचाती है। तीसरा, मिट्टी आपके पौधों को भोजन देती है। अच्छी मिट्टी पोषक तत्वों और सूक्ष्मजीवों से भरी होती है जो आपके लिए काम कर रहे हैं। और यह न भूलें कि मिट्टी खुद की रक्षा भी करती है, लेकिन केवल तब जब आप कवर क्रॉप्स, कंपोस्ट, नोटिल की मदद करें। बस इसी तरह आप मजबूत मिट्टी। लाइक और फॉलो बटन दबाएं और चलिए स्मार्ट तरीके से उगाते हैं ग्रीन हार्वेस्ट।